સુરતના આવ્યો સબ ઇન્સ્પેક્ટર ની બહાદુરીથી સ્નેચર ઝડપાયો હતો ઉમરા પોલીસે હત્યાનો પ્રયાસ અને લૂંટની ફરિયાદ નોંધી ધરપકડ કરી છે સ્નેચર પીરુખાન ખાન પઠાણની ધરપકડ કરવામાં આવી છે આરોપી સામે અગાઉ તેર ગુના જેટલા સ્નેચિંગના નોંધાયેલા છે એક વખત પોલીસે પાસા પણ કરેલા છે આરોપી પકડાયા બાદ તેની પાસેથી ચોરીની બાઇક અને બે મોબાઈલ પણ ફોન કબજે કર્યા છે આરોપી સામે વધુ ત્રણ ગુના નોંધાયેલા છે આ ઘટના સુરતમાં જિલ્લા પંચાર ઓફિસ પાસે આવેલી સીઆઈએસએફ કોલોની નજીક બની હતી સવારે મોર્નિંગ વોક પર નીકળેલા સીઆઈએસએફ જવાન જંગ બહાદુર પર મોબાઈલ સ્નેચરે ચપ્પુ વડે હુમલો કર્યો હતો અને આ ઘટનામાં જંગ બહાદુર ઇજાગ્રસ્ત થયા હતા

वर्दी पर फाटी गई थी तब छता गजेंद्र सीएस नेचर ने पकड़ी ने पुलिस ने हवाले करयो तो सूरत सिटी में उमरा पुलिस स्टेशन की हद में सीआईएसएफ का जलाराम के पास में इनका कैंप है जहां पे रेजिडेंशियल बैरक और वहां कंट्रोल रूम बना हुआ है वहां पे सुबह करीब आठ बजे जंग बहादुर नाम का एक जवान था वो जवान बाहर मॉर्निंग वॉक कर रहा था उस टाइम पे आरोपी पीरू खान बाबू शब्दीर खान पठान ये बेस्तान आवास में रहता है मूल रूप से सिंध खेड़ा महाराष्ट्र का रहने वाला है ये एक टीवीएस की बाइक के ऊपर आया और इसने उसका मोबाइल छीनने का प्रयास किया चाकू दिखाया चाकू दिखा के डराया डरा के इसका मोबाइल रोबरी कर लिया मोबाइल छीनने के बाद में उस जवान ने सी आई के जवान ने थोड़ी हिम्मत दिखाते हुए शोर शराबा किया कि भागो यहाँ पे ये लुटेरा आया है इस तरह से इसको पकड़ने का प्रयास किया इस बीच में ये वहां से छुड़वा के चाकू दिखा के भागा और सामने एक स्कूटी पे एक दूसरा व्यक्ति जा रहा था उसकी स्कूटी रुकवाई उसको चाकू दिखा के वो स्कूटी भी लूटी स्कूटी स्टार्ट नहीं हुई इससे तो वो स्कूटी को छोड़ के पैदल भागा इतने में कैंप के अंदर से सी आई के जवान दूसरे और कुछ आसपास के लोग वो सब इकट्ठे हुए और वहां इसको पकड़ के पुलिस को फोन किया गया तुरंत पुलिस पहुंची और आरोपी को कस्टडी में लेके और इसमें हमने उमरा पुलिस स्टेशन में आ, बी एन एस की कलम थ्री जीरो रोबरी का कलम है वो वन जीरो नाइन वन अटेप टू मर्डर वन वन एट वन ईजा पहुंचाने के लिए और अन्य जो धाराएं हैं उनमें गुना दाखिल किया है ये जो आरोपी है इसके ऊपर ऑलरेडी तेरह जितने स्नेचिंग के गुना अलग अलग पुलिस स्टेशन में में सूरत सिटी दाखिल है एक महीने पहले ही ये जेल से छूट के आया है एक बार ये पासा में भी जा चुका है उधना पुलिस स्टेशन से इसका पासा किया गया था अभी जब हमने आरोपी को पकड़ा तो उसके पास में एक बाइक और दो मोबाइल बरामद हुए वो दोनों मोबाइल भी स्नेच किए हुए थे तो दो अलग अलग पुलिस स्टेशन में फरियादी से कांटेक्ट किया गया फरियादी को बुला के गुना दाखिल करवाया गया है वो बाइक थी वो पाल पुलिस स्टेशन से बाइक चोरी हुई थी उसके फरियादी से भी पुलिस ने सामने से कॉन्टेक्ट करके उसको बुला के तीन गुना ये और दाखिल किए हैं तो अभी टोटल उमरा का जो ये गुना है इसको मिला के इस आरोपी आरोपी के ऊपर अभी सत्रह गुना दाखिल हो गए हैं अभी इसकी फर्दर पूछताछ चल रही है इसने कहीं और भी कोई बाइक चुराई हो और भी स्नेचिंग की हो बुद्धा माल किसको बेचता है इस संबंध में विस्तृत पूछताछ अभी की जा रही है સુનિલ ગાંજાવાલા સાથે બ્યુરો રિપોર્ટ ટુડે ગુજરાતી ન્યૂઝ